राजन जी, आपका कॉल आ रहा है, प्लीज पिक अप द कॉल। राजन जी, आपसे किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है। राजन जी, प्लीज अपना कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर राजन, कहाँ पे हैं आप? आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। राजन जी, प्लीज पिक अप द कॉल। राजन जी, आपसे किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है। राजन जी, बात को समझिए और जल्द से जल्द उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा।